व्यूवर्स, आज की वीडियो है फॉर बिगनर्स के वन टच सोल्यूशन का मीनिंग क्या है और वन टच सोल्यूशन जो ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन्स आ रही हैं वो किस मकसद के लिए आ रही हैं और कैसे उनका यूज होता है। तो मैंने फिर से स्टार्ट कर दिया। ये देखें, यहाँ वाटर लेवल अप एंड डाउन हो रहा है कि आपने जो लॉन्ड्री के अंदर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई एम हिना सुहेल एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल हिनाज हेवन, मेरा घर मेरी जन्नत में आप सबको खुशामदीद। तो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत होंगे। व्यूवर्स, आज की वीडियो है फॉर बिगनर्स के वन टच सोल्यूशन का मीनिंग क्या है और वन टच सोल्यूशन जो ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन्स आ रही हैं वो किस मकसद के लिए आ रही हैं और कैसे उनका यूज होता है। इससे पहले मैं जितनी भी वीडियोस बना चुकी हूँ उस सब में मैंने आपको मैनुअली सेटिंग किस तरीके से आप अपने अकॉर्डिंग सेटिंग कर सकते हैं ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में, वो सब मैं सिखाती रही हूँ। लेकिन अब कमेंट में मुझसे रिसीव हुआ है और कहा गया है कि प्लीज़ हमें काइंडली बताएं कि वन टच सोल्यूशन का मतलब क्या है और ये ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन वन टच सोल्यूशन में किस तरीके से काम करती है। तो चलिए आइए व्यूअर्स, स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इन सब के लिए थैंक्स जो अब तक आप अपनी मोहब्बतें देते रहे हैं। तो चलिए आइए आपका वक्त ज़ाया किए बगैर स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। व्यूअर्स, मेरे पास है हायर का मॉडल नंबर HWM1201678। अच्छा, इसमें वन टच सोल्यूशन जो गिवन है वो है एक अदद नॉब के थ्रू, यानी कि यहाँ पर इन्होंने सारे कॉटन इको एक्सप्रेस वगैरह जिसमें भी आपने अपनी लॉन्ड्री को वॉश करना है ये सारे जो फंक्शंस हैं इसके गिवन हैं। इसके अलावा यहाँ पे बटन्स हैं जिनको आप अपने अकॉर्डिंगली जो है वो अप एंड डाउन जिस तरह से भी आप सेटिस्फाई होते हो ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में अपनी लॉन्ड्री वॉश करके वो सब आप कर सकते हो। लेकिन आज जो हम अपनी वीडियो बना रहे हैं वो बना रहे हैं वन टच सोल्यूशन में, यानी कि वो ये वीडियो उनके लिए जो जिन्होंने अभी न्यू अपनी परचेज की है ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन और उन्हें नी हाउ नहीं है कि वो किस तरीके से यूज करें। और वन टच सोल्यूशन उन्हीं के लिए है जो इन फंक्शंस को इतना ज़्यादा नहीं सेटिंग कर पाते, जिनको ये डर लगा रहता है कि ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का कोई ऐसा बटन हमसे प्रेस ना हो जाए जिससे हमारी वॉशिंग मशीन ख़राब ना हो जाए। तो उनके लिए है आज की वीडियो कि किस तरीके से आप वन टच सोल्यूशन जो है यूज़ कर सकते हैं। और जैसे बहुत सारे घरों में ऐसा होता है कि जस्ट उनके घर में बॉयज़ होते हैं, फीमेल्स जो एज हो जाती हैं हमारी, तो वो परचेज करती हैं लेकिन वो इतने सारे बटन्स वगैरह नहीं जो है यूज़ करना चाहती। वो चाहती हैं कि बस नॉर्मल सेटिंग हुई भी हो और बस हम एक ऑन करें मशीन, बटन दबाएं और कपड़े धो लें घर के। तो ये वीडियो उन सब के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, तो आपने एंड तक लाजमी देखना है ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो अच्छा व्यूअर्स, आपने करना क्या है, मैंने सबसे पहले वॉशिंग मशीन का स्विच ऑन कर लिया है। वन टच सोल्यूशन में अब आपने क्या करना है, आप मशीन का पावर बटन ऑन करेंगे, मशीन ऑन हो गई है। अब यहाँ पर ऑन होते ही सबसे पहले कॉटन में सेटिंग होती है। कॉटन की सेटिंग ये वॉशिंग मशीन दिखा रही है 39। इसमें जो प्रोग्रेस है वॉशिंग मशीन 3 प्रोग्रेस करेगी, वॉश, रिंस एंड स्पिन, यानी कि पहले वॉश करेगी फिर रिंस करेगी, स्पिन करेगी। इन्होंने वाटर लेवल यहाँ पे मिड ऑलरेडी इसमें सेटिंग दिया हुआ है। इसके अलावा रिंस इन्होंने बता दिया है 2 टाइम है और स्पिन जो है वो 5 मिनट का है। इन्होंने सारे अकॉर्डिंगली सेटिंग ऑलरेडी इसके अंदर मौजूद है, यानी कि अगर आप इसमें अप एंड डाउन अपने अकॉर्डिंग टू लॉन्ड्री करना चाहते हैं तो कर लें, अदरवाइज ज़रूरत नहीं होती क्योंकि इसमें ऑलरेडी सारा सब कुछ ऑटोमेटिकली इसमें प्रोग्राम्ड है और सिलेक्टेड है। आप जस्ट इसके अंदर लॉन्ड्री डालें और इसको स्टार्ट कर दें। अगर आप इस कॉटन पे ही वॉश करना चाहते हैं तो स्टार्ट करने से पहले आपने अपनी जो भी लॉन्ड्री इसके अंदर डालनी है वॉशिंग मशीन के अंदर आप लॉन्ड्री डालेंगे। इसके डिटर्जेंट बॉक्स में आप डिटर्जेंट डालेंगे। लॉन्ड्री मैंने एक ड्रेस डाला है तो इस वजह से मैंने डिटर्जेंट भी उसके अकॉर्डिंगली डाला है और मैंने इसको बंद कर दिया है। अब आपने क्या करना है, इसमें जस्ट आपने लॉन्ड्री डाली, डिटर्जेंट डाल दिया डिटर्जेंट बॉक्स में और आपने कोई किसी बटन को नहीं छेड़ना है। आपने जस्ट स्टार्ट का बटन आपने प्रेस कर देना है और देन मशीन अब इस वक्त क्या कर रही है आप ये देखें। मैं पॉज कर रही हूँ। मशीन ये इस वक्त इसने फ़ौरन से पानी लेना स्टार्ट नहीं किया क्योंकि जो इसके अंदर लॉन्ड्री गई है मशीन खुद डिटेक्ट कर रही है कि इसके अंदर कितनी लॉन्ड्री डाली गई है और वो अपने हिसाब से यहाँ पे अप एंड डाउन करेगी और पानी लेना स्टार्ट कर देगी। अभी मैंने वॉशिंग मशीन मैंने इस वजह से पॉज की है ताकि कोई भी चीज़ मिस ना हो और आपको सारी चीज़ें पता हों और आप देख सकें अपनी आंखों से। तो मैंने फिर से स्टार्ट कर दिया। ये देखें, यहाँ वाटर लेवल अप एंड डाउन हो रहा है कि आपने जो लॉन्ड्री इसके अंदर डाली है उसके लिए क्या वाटर लेवल होना चाहिए।
मशीन ने सिलेक्ट कर लिया लो, यानी कि मैंने चूँकि 1 ड्रेस डाला है ना, मैंने सिर्फ 1 ड्रेस डाला है, मैंने इतनी ज़्यादा लॉन्ड्री नहीं डाली, तो वॉशिंग मशीन ने खुद डिटेक्ट किया कि वाटर लेवल कितना होना चाहिए और कितनी टाइम में उसे जो है रिंस करूँ और स्पिन करूँ और अपना प्रोग्रेस कंप्लीट करूँ। तो ये है वन टच सोल्यूशन। आपने देखा कि मशीन ने अपना खुद वाटर लेवल सेलेक्ट किया और वन टच सोल्यूशन हमने दबाया, उसने लॉन्ड्री के अकॉर्डिंगली पानी लेना स्टार्ट कर दिया है और अब ये सब वॉश करेगी, रिंस करेगी, स्पिन करेगी। तो भी बस देखा आपने आज की वीडियो कि कितना इसका अच्छा यूज़ है इसका ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का। बिल्कुल भी परेशानी की ज़रूरत नहीं है कि भाई हम सेट नहीं कर पा रहे हैं या हमसे सेटिंग नहीं होती। तो ये बहुत आसान है इसका यूज़ फॉर बिगनर्स कि अगर आप ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन घर लेकर आए हैं और आपको बिल्कुल भी कोई अंदाज़ा नहीं हो रहा कि वाटर लेवल कैसे सिलेक्ट करना है, कितनी टाइम रिंस होना चाहिए, स्पिन कितना मिनट होना चाहिए, तो आपने लॉन्ड्रीज वॉशिंग मशीन के अंदर डाली, वॉशिंग मशीन खुद डिटेक्ट किया वॉशिंग मशीन ने कि वाटर लेवल आपने कितनी लॉन्ड्री के अंदर डाली है। वॉशिंग मशीन अपने अकॉर्डिंगली लॉन्ड्री के अकॉर्डिंग जो है वो सेट हुआ है उसका वाटर लेवल। आपके सामने मैंने इसमें सिर्फ 1 ड्रेस डाला था। जब मैंने शुरू में दिखाया था तो कॉटन में वाटर लेवल मिड पर था, लेकिन जब इसने देखा कि इसने सिर्फ 1 सूट है तो मिड की इतना ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है, तो उसने खुद ही वॉशिंग मशीन ने अपना सेलेक्ट कर लिया वाटर लेवल लो और उसने सेलेक्ट कर लिया और रेंज और स्पिन करके अपना प्रोग्रेस करके वो इस वॉशिंग मशीन में अपना कंप्लीट कर लेगी प्रोसेस। अब इसी तरीके से अगर हम इसको यहाँ ही कर देते हैं स्विच ऑफ कर देते हैं। अभी तो मैंने आपको कॉटन का बताया। अब जैसे मैं हैवी पे वॉश करती हूँ ज़्यादातर और आपने हैवी वॉश करना है तो अब हैवी आपने सेलेक्ट किया। अब आप यहाँ देख सकते हैं वाटर लेवल मिड है, रिंस 2 टाइम और इसका स्पिन टाइम जो है 6 मिनट इंक्रीज हो गया और 48 मिनट वॉशिंग मशीन दिखा रही है। अब क्यों दिखा रही है? हैवी है तो ज़्यादा बात है इसका वॉश टाइम ज़्यादा होगा। कॉटन था इसका वॉश टाइम हम आपको बता चुके थे इसका 10 मिनट्स होता है और ये हैवी है तो इसका वॉश टाइम जो है 15 मिनट्स हो जाता है। तो इसकी वजह से जो है ये इसका वॉश टाइम भी जो है वो इंक्रीज हुआ है, उसकी वजह से हैवी की वजह से इसका 40 मिनट्स है। अब आप वन टच सोल्यूशन करें तो आप वन टच सोल्यूशन दबा देंगे, मशीन जो है वो कपड़े डिटेक्ट करके अपना सेलेक्ट कर लेगी और इजीली आपकी लॉन्ड्री वॉश हो जाएगी। और बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है कि ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है और इतने सारे बटन्स हैं, हम पता नहीं कौन सा बटन दबा दे और पता नहीं क्या दब जाए और मशीन खराब हो जाए। और जो एज्ड विमेन हैं हमारी, जैसे खालाएं होती हैं, फूफियाँ होती हैं, वो ले लेती हैं क्योंकि उनके बच्चे बड़े हैं, बेटे होते हैं, ज़्यादातर बेटी कोई भी नहीं है, तो वो कहती हैं कि मैं किस तरीके से यूज़ करूँ। तो उनके लिए बहुत आसानी हो गई है। सिर्फ आपने अंदर कपड़े डाले, डिटर्जेंट डाला और आपने एक बटन दबा दिया बस, और ये मशीन अपना सारा काम कर लेगी। आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। वॉश भी हो जाएंगे, रिंस भी हो जाएंगे, स्पिन भी हो जाएंगे और फिर आप उसे अलग से या तो क्लॉथ ड्रायर में हैंग कर लें कपड़ों को या आप अपने बाहर लॉन वगैरह में या सहन वगैरह में हैंग कर लें। तो ये थी व्यूअर्स आज की वीडियो। उम्मीद है आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी, आपको समझ आया होगा कि वन टच सोल्यूशन क्या है और किस तरीके से इसका यूज़ है। और ये एक बहुत अच्छी ब्लेसिंग है, नेमत है, आपने इसका ख्याल रखना है ताकि ये आपकी लाइफ टाइम तक चले। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।